बच्चों, कैसे हैं आप? स्वागत है आपका मेरे चैनल किड्स लर्निंग में। आज हम साउंड ऑफ ए ओ लिखना और पढ़ना सीखेंगे, जिस वर्ड के बीच में ओ आता है। तो लेट्स स्टार्ट। बी ओ वाई बॉय, सी ओ डब्ल्यू काउ, टी ओ पी टॉप, एम ओ पी मॉप, P-O-T pot, C-O-T cot, H-O-T hot, L-O-G log, D-O-G dog, N-O-D nod, R-O-A-D road, S-O-A-P शॉप। एक बार रिवाइज करते हैं। B-O-Y बॉय, B-O-Y boy, C-O-W काउ, C-O-W T-O-P टॉप, P-O-P top, M-O-P मॉप, M-O-P mop, P-O-T pot, P-O-T pot, C-O-T coat, C-O-T coat, H-O-T hot, H-O-T hot, L-O-G log, L-O-G log, D-O-G dog, D-O-G dog, N-O-D nod, N-O-D nod, R-O-A-D road, R-O-A-D rod, S-O-A-P soap। S-O-A-P soap। ठीक है बच्चों, Yes, दीदी। तो इसके आगे का हम अगली वीडियो में करेंगे साउंड ऑफ यू। थैंक यू।